हाय फ्रेंड, चलिए आज हम बात करेंगे बहुत इम्पोर्टेंट केस के बारे में। वो है खांसी। उपचिहा या कौवा, वो ज़ुबान के ऊपरी वाला हिस्सा में, तालू का ऊपरी वाला हिस्सा में एक छोटी सी ज़ुबान की तरह नोकीला चीज़ रहता है जिसे बोलते हैं उपचिहा, या कोई बोलता है कौवा। उसके कारण, वो बढ़ने के कारण लगातार सुसुड़ी या कुटकुटाहट होकर खांसी होना। अगर आप में से किसी बच्चे को है या फिर किसी शख्स को ये बीमारी अगर है, वो खांसी अगर उपचिहा बढ़ने के कारण यानी कौवा बढ़ने के कारण लगातार खांसते रहना, खांसते खांसते उल्टी कर देना, या फिर 3 बजे, रात 3 बजे के करीब जैसे नींद टूटती है, साथ साथ खांसी स्टार्ट हो जाता है। अब भयंकर खांसी होती है। खांसी की जो बलगम आती है, गोंद के तरह है, सूत के तरह जो है झुलसता है, मुंह में लटकता है तार की तरह, चिलगम की तरह अगर लटकता है, तार की तरह अगर वो बलगम लटकता है, बहुत कठिनाई, बहुत खांसने के बाद अगर वो बलगम आता है, या फिर सुबह नींद टूटते ही भयंकर खांसी होती है। बहुत खांसी करने के बाद एकदम गोंद की तरह बहुत लट्ठादार बलगम अगर निकलता है, तो आपको मैं सिंगल एक मेडिसिन बताऊंगा। खासकर अगर आपका खांसी उपचिहा यानी कौवा बढ़ने के कारण अगर हुआ है, तो ये मेडिसिन बहुत ही कारगर और बहुत ही मुफीद है। वो मेडिसिन है आपका कोकस कैक्टी 200 पोटेंसी यानी 200 पावर की। इसको अगर बच्चा है 5 साल से नीचे का अगर बच्चा है तो 1 बूंद करके दिन में 3 बार दीजिए। 1 साल से अगर नीचे का बच्चा है तो 1 बूंद करके सुबह शाम दीजिए। अगर 10 साल और 5 साल के बीच का बच्चा है तो 2 बूंद करके दिन में 3 बार पिलाइए। अगर 15 और 20 साल का बच्चा है या बच्ची है, कोई भी है, 15 और 20, 10 और 15 साल के बीच का अगर है तो 3 बूंद करके दिन में 3 बार पिलाइए। अगर 15-20 साल से ऊपर का कोई भी पेशेंट है तो 4 बूंद करके डायरेक्ट टंग में पिलाइए। आप जितनी उम्मीद कीजिएगा उससे ज़्यादा आपको ये मेडिसिन पी के बेनिफिट मिलेगी। बहुत फास्ट रिकवरी करती है। ख़ास तौर पर उपचिहा या कौवा बढ़ने के कारण अगर ये समस्या आती है और उसका लक्षण जो होता है, सवेरे नींद खुलते ही खांसी का बढ़ जाना, या रात को नींद टूटते ही खांसी का बढ़ जाना, ये अगर समस्या है तो बहुत ही फास्ट आपको 24 घंटा में बहुत बढ़िया रिजल्ट मिलेगा। आशा करता हूँ आप हजरात को मेरा वीडियो अच्छा लगा हो। अगर अभी तक मेरा चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाइए।